अजमेर की झुंझार फाउंडेशन और आचार्य विद्यासागर फाउंडेशन की ओर से सोमवार को मीडिया कर्मियों को छाते वितरित किए गए। बारिश के मौसम में लगातार फील्ड में डटे रहने वाले पत्रकारों को राहत पहुंचाने के उद्देश्य से ये पहल की गई। संस्थानों के पदाधिकारियों ने बताया कि मीडिया कर्मी हर मौसम में अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं। ऐसे में बारिश के दौरान उन्हें कठिनाइयों का सामना न करना पड़े, इसीलिए ये छाते भेंट किए गए। वितरण कार्यक्रम के दौरान स्थानीय पत्रकारों ने फाउंडेशन की इस संवेदनशील पहल के लिए आभार जताया। फाउंडेशन की ओर से भविष्य में भी समाज सेवा से जुड़े ऐसे कार्य करने की बात कही गई। आज मैंने छाते वितरण करे हैं अपनी टीम के साथ। हमारी फाउंडेशन है झुंझार फाउंडेशन और आचार्य विद्यासागर फाउंडेशन। हम दोनों ने मिलकर छाते वितरण करने का कार्यक्रम हमारा आगे भी करते आए हैं। और अभी हमने ये सोचा कि मीडिया वाले जो हमेशा हमारे लिए तत्पर तैयार रहते हैं, सर्दी हो, गर्मी हो, धूप हो, चाहे कैसे भी परिस्थिति हो, ये हमेशा हमारे लिए आते हैं और हमारी हर तरह का सहयोग देते हैं। चाहे पार्टी का सहयोग हो, चाहे कोई अपनी धर्म का कार्यक्रम हो, ये हमेशा तैयार रहते हैं। इसीलिए आज हमारा फर्ज बनता है कि हम इनको एक छोटा सा योगदान और सहयोग देकर छाते वितरण करें।